चाइना का ये लड़का तरबूज से पॉपकॉर्न फोड़कर दिखाएगा। दरअसल साथियों, ये लड़का बचपन से ही बड़े शहरों में रहता था, जहाँ पर यह होटलों में जाकर वहाँ की साफ सफाई करता था। फिर एक दिन इसे खाना बनाने का मौका मिला। लड़के ने इतना स्वादिष्ट खाना बनाया, कस्टमर का दिल खुश हो गया। मालिक ने जब इसके टैलेंट को पहचाना तो इसे खाना बनाने का काम सौंप दिया। लड़का ईमानदारी से मेहनत करता रहा और धीरे धीरे वह सब कुछ सीख गया। परंतु माँ की तबीयत खराब होने की वजह से उसे घर आना पड़ा और आज लड़का उसी जुगाड़ से पॉपकॉर्न फोड़ रहा है। लेकिन साथियों, अब आगे देखने से पहले रुक जा बेटा, अगर आज मुझे देखकर अनदेखा किया तो तेरा बुरा समय आ जाएगा। बस एक बार कमेंट में जय माता दी लिखकर वीडियो को एक लाइक करके मुझे फॉलो कर, तेरी हर मनोकामना पूरी होगी। तो साथियों, आप लोग देख सकते हो, लड़के ने गजब का पॉपकॉर्न बनाया कि पूरी कढ़ाई भर गई।